નમસ્કાર મિત્રો પેરના ન્યૂઝમાં આપનું સ્વાગત છે આજ રોજ આગામી જિલ્લા તાલુકા પંચાયતની ચૂંટણીઓ માટે કોંગ્રેસ દ્વારા કવાયત ટેચ કરાઈ ઓલ ઇન્ડિયા કોંગ્રેસ કમિટી એઆઈસીસીના સેક્રેટરી રામ કિશન યોજાએ ખેડા જિલ્લામાં કરી બેઠક ખેડા જિલ્લાના કોંગ્રેસ સમિતિ કાર્યાલય ખાતે કોંગ્રેસના તમામ હોદ્દેદારો સાથે કરી બેઠક આવનારા જિલ્લા તાલુકા પંચાયતની ચૂંટણીઓ તૈયાર તૈયારીઓ તેમજ સંગઠનને મજબૂત કરવા માટે ચર્ચા કરાઈ જિલ્લાના નેતાઓ સામૂહિક નિર્ણય કરીને વય ચુમ્માળીસ બેઠકો ઉપર મુલાકાત કરશે સંગઠન મજબૂત કરી કાર્યકરોમાં જોશ ભરવા માટે ચર્ચા કરવામાં આવી હતી જિલ્લાની સંસ્થાઓમાં ભાજપ કબજા અંગે પૂછવામાં આવતા તેમણે જણાવ્યું કે ખેડા જિલ્લો ક્યારેય સો ટકા ભાજપનો ગઢ રહ્યો નથી ભાજપ દ્વારા પરોક્ષ ગંદી રાજનીતિ કરી કેટલાક ધારાસભ્યો જીત્યા છે સામાજિક રીતે વિઘટન કરીને કોંગ્રેસી નેતાઓને ભાજપમાં ભેળવી દીધા છે ને ઉલટા કામો કરીને

और क्या आज खेड़ा जिला कांग्रेस कमेटी के कार्यकारिणी की और हमारे जो जिला पंचायत में जो प्रभारी है उनकी बैठक हुई यहाँ पे कार्यालय में उसमें जिले के बड़े सभी नेता विमल शाह जी संजय पटेल जी कालो सिंह दावी जी नटवर सिंह जी तथा इत्यादि सब लोग उपस्थित थे जिला अध्यक्ष और सारे लोगों के साथ आने वाले ज़िला पंचायत के चुनाव से संबंधित उसकी तैयारी पूर्व तैयारी हेतु और संगठन को किस तरह से मजबूत किया जाए जो चीज़ें हमको कार्यकर्ताओं तक पहुँच के जो चीज़ें समझनी उस बारे में चर्चा और एक सभी हमारे जो नेता हैं ज़िले के उन्होंने इस मीटिंग में निर्णय लिया कि सब लोग मिलकर पूरे जिले के 44 ज़िला पंचायतों में जाकर दौरा करेंगे इस तरह की चर्चा यहाँ पर हुई है संगठन को कैसे मजबूत किया जाए कार्यकर्ताओं में कैसा जोश भरा जाए इस बारे में अभी तक डिस्ट्रिक्ट जो है वो मतलब का कांग्रेस गढ़ माना जाता था मगर पिछले कई सालों से अभी भाजपा ने कई क्षेत्र में मतलब सत्ता हासिल की है फिर से दोबारा कांग्रेस सत्ता हासिल करने के लिए क्या मुख्य रणनीति रही देखिए रणनीति तो बताई नहीं जाती लेकिन फिर भी आप पूछ रहे हैं जरूर बताएंगे खेड़ा जिला सौ प्रतिशत कभी भी कांग्रेस के कांग्रेस ने उनके हाथ में दिया नहीं भाजपा ने अपनी छद्दम लड़ाई से बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे एम एल एज पिछले बार दिनों में जीते हैं और भी सामाजिक तौर पे विघटन करके या कांग्रेस के लोगों को अपने बीच मिलाकर और ये उल्टे सीधे काम करके उन्होंने इस ज़िले को कब्जा करने की कोशिश की लेकिन जनता यहाँ के जो मतदाता है वो अभी भी बीजेपी के साथ नहीं है हमें पूरा विश्वास है हमारे जो नेता लोग इस समय घूम रहे हैं जिले के अंदर में उन्हें विश्वास है उन हमारे मतदाता सभी उनसे कह रहे हैं कि इस बार हम आपको आपके साथ खड़े हैं और उनका विश्वास कांग्रेस के साथ आज भी है ज़िले में चाहे वो सरकारी क्षेत्र की बात करें चाहे वो बैंकिंग क्षेत्र की बात करें चाहे बाकी अदर सोसाइटियों की बात करें वहाँ भी हमारा अभी भी से है और हमारे लोग बड़ी